हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल हेल्थ मेडिसिन। आज के हमारे इस वीडियो में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको रेस्पीरा सिरप के विषय में बताने जा रहा हूं, तो कृपया हमारे इस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहें। तो सबसे पहले मैं बता देना चाहता हूँ इसकी क्या यूजेस हैं, इसके क्या फ़ायदे हैं। तो इस सिरप के फ़ायदे हैं खांसी में। खांसी यदि आपको लंबे समय से आ रही है और उस समय आपको सांस भी फूल रहा है, जैसे सांस लेने में भी प्रॉब्लम हो रही है, तो वहाँ पे इस सिरप का आप प्रयोग कर सकते हैं और काफ़ी कम कीमत में ये सिरप आपको कहीं पे भी मिल सकता है। तो जो आपको खांसी आ रही है वह आपके कफ जाम है और बलगम वाली खांसी है और सांस फूल रही है, तो वहाँ पे इस सिरप का आप प्रयोग कर सकते हैं। इसके साइड इफ़ेक्ट विषय की बात कर लें तो इसके साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा नहीं होते हैं, लेकिन कुछ साइड इफ़ेक्ट हो भी सकते हैं, जैसे लाल लाल चकत्तों का पड़ना और खाना का अपच होना और बॉडी में ईचिंग का होना और भी बहुत सी कुछ साइड इफ़ेक्ट हों जो कि आपके खांसी वाले रोग से विभिन्न हों। तो आप इस सिरप का प्रयोग करना बंद कर दें और अपने स्थानीय डॉक्टर से सलाह लें। कुछ सावधानी भी होती है फ्रेंड्स, उनको भी आपको अवश्य जान लेना चाहिए। जैसे इस सिरप के डोजेस आप जैसे डायरेक्ट कोई कोई लेता है, जैसे खोल के डायरेक्ट ले लेता है, तो वहाँ पे इस सिरप का आप ऐसे प्रयोग नहीं करना चाहिए। आपको जो इसके मतलब जो ml है, मिलीलीटर है, उसी पैमाने से आपको इस सिरप का प्रयोग करना चाहिए, जिस पैमाने से आपके डॉक्टर बता रहे हैं, जिससे आप जिस जो क्वांटिटी में आपको इस सिरप का यूज करना चाहिए उसी क्वांटिटी में आज सिरप का यूज करें। तो कैसे इसको यूज करना है, इसके क्या डोजेज हैं, मैं बता देना चाहता हूं आपको कि इसके डोजेज जो हैं वह इस कैप के ऊपर लगी हुई ये कैप है, जिससे आप देख सकते हैं इसमें 2.5 ml, 5 ml और 10 ml दिखाई गई है। जो 5 साल या 6 साल या 7 साल के बच्चे हैं उनको 2.5 ml सुबह दोपहर शाम 3 टाइम देना चाहिए, और 10 साल के ऊपर या 12 साल के हैं तो उनको 5 ml, और उसके ऊपर हैं तो 10 ml सुबह दोपहर शाम 3 टाइम देना चाहिए। तो फ्रेंड्स, अब इसके कंपोजिशन के विषय में बात कर लेते हैं कि इसमें क्या क्या मिलाया गया है। एम्ब्रोक्साल हाइड्रोक्लोराइड या Cl का फुल फॉर्म होता है, और ये साल्बुटामॉल और सल्फेट एंड गफेनेंसिन लिक्विड इसमें मिलाई गई। जो कंपोजिशन है इसमें कितनी मात्रा मिला है ये आप बॉक्स पे देख सकते हैं, 15 mg, 1 mg और 50 mg। ये फ्रेंड्स गेनो कंपनी के द्वारा बनाई गई मेडिसिन है, जो कि काफ़ी अच्छी कंपनी है। इस मेडिसिन को बड़े बड़े डॉक्टर प्रेफर भी करते हैं और बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। तो फ्रेंड्स, आपने वीडियो को लास्ट तक देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें।